स्वागत है आपका स्वास्थ्य चेतना में। मैं हूं नंदिनी लाक्षाकार और मेरे साथ हैं भारत सरकार आयुष मंत्रालय के बोर्ड मेंबर डॉक्टर रविंद्र पोरवाल। डॉक्टर साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका। तो दर्शकों, जैसा कि हम अपने कार्यक्रम के माध्यम से आपको लाभ पहुंचाने की कोशिश करते हैं, चर्चा करते हैं उन विषयों पर जिनका सीधा आपके और हमारे जीवन से सरोकार होता है, और मुख्य विषय होता है हमारे स्वास्थ्य से संबंधित। जी हाँ, बारिश का मौसम है, तमाम तरह की परेशानियां होती हैं। पिछले एपिसोड में भी हमने इस पर चर्चा की थी, लेकिन सबसे ज्यादा जो परेशानी होती है वो होती है पेट से संबंधित समस्या। डॉक्टर साहब, बच्चों से लेके बड़े कोई भी इस परेशानी से अछूते नहीं होते। ये वो मौसम होता है जो सभी को किसी न किसी तरीके से अपनी चपेट में ले ही लेता है। तो मैं चाहूंगी कि इस पर आप हमें कुछ बताएं, जानकारी दें कि इस मौसम में किस किस तरह की पेट संबंधी समस्या सबसे ज्यादा होती है। मुख्यतः मैं इसे पेट दर्द के तौर पर जानती हूँ, कब कब किन किन वजहों से ये पेट दर्द सामने आता है? नंदिनी जी, जहाँ तक पेट दर्द का सवाल है, बरसात के मौसम में एसिडिटी इतनी ज़्यादा बढ़ जाती है जी। कि छोटे छोटे अल्सर्स हो जाते हैं। गैस्ट्रिक अल्सर या पेप्टिक अल्सर या डेडोनियल अल्सर जैसी संभावनाएं बहुत बढ़ जाती हैं, जो पेट दर्द का एक बड़ा कारण बनते हैं। इसके अलावा जो खाना खाया है वो खाना सही रूप में हजम ना होने से भी अपच हो जाता है, जो पेट दर्द का एक कारण बनता है। बरसात के मौसम में नंदिनी जी, उल्टा सीधा खाना खाने से गैस बनती है, जिसको साधारण भाषा में कहते हैं पेट गुम हो गया जी। और ये गैस न तो अपवर्ड पास होती है न डाउनवर्ड पास होती है, भारीपन ऐंठन पैदा करती है, ये भी लगातार पेट में दर्द पैदा करता है। और चौथा जो सबसे बड़ा कारण है कि नाभि का टल जाना। बरसात के मौसम में नाभि सहजता से टल जाती है। अच्छा, बरसात से इसका कनेक्शन है? कनेक्शन नहीं है। हाँ। बरसात के मौसम में ह्यूमिडिटी बहुत होती है, जिसके कारण ऐसा व्यवहारिक रूप से देखते हैं कि टली हुई नाभि के मरीज सर्वाधिक बरसात के मौसम में आते हैं। जी, जैसे कि गैस की बात आपने की, पेट फूलता भी है, इसमें समस्या बनकर ये बनी रहती है। पेट हल्का सा चुभन वाला या तेज दर्द होता ही रहता है। तो इस पर क्या कहेंगे? खाने पीने में किस तरह की सावधानी बरतनी चाहिए? कोई घरेलू उपाय और नुस्खा अगर कोई पीड़ित है इससे? तो नंदिनी जी, सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूँगा कि संयोग विरुद्ध आहार ना लें। बरसात के मौसम में दही मट्ठा का सेवन कम से कम करें, बेल का सेवन ना करें। अच्छा। इसके अलावा आप कम से कम तला भुना और मसालेदार भोजन का अपने जीवन में प्रयोग करें। तला हुआ प्याज, तला हुआ टमाटर, जैसे फ्राई सब्जी फ्राई करने के लिए, दाल फ्राई करने के लिए, सब्जी में तो बहुत से लोग प्याज के बगैर डालते ही नहीं, तो ऐसा ना करें। बरसात के मौसम में बासा रखा हुआ पदार्थ, विशेषकर सब्जी, दाल, कढ़ी, रायता, ये बिल्कुल ना खाएं। इससे बहुत हम गलतियां करते हैं, क्योंकि अब गर्मियां होती हैं तो कोई बासा नहीं खा पाता, लेकिन मौसम बदलता है तो खाना खराब नहीं होता और बासे का इस्तेमाल करने की संख्या बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। ऐसे में बरसात के मौसम में लोग क्या करते हैं, चावल दोपहर में बन गया, सुबह के खाने में चावल बना था, बच गया, शाम को 5 बजे उसको फ्राई करके चाय के साथ राइस फ्राई खा लिया, शाम का नाश्ता बन गया। जी, यहाँ पर एक कॉलर हमारे साथ जुड़ गए हैं, जानते हैं उनका सवाल। स्वागत है आपका स्वास्थ्य चेतना में। अपना नाम बताएं और सवाल करें। हेलो। हेलो, स्वागत है आपका, सवाल कीजिए। जी, सवाल करें। हेलो हेलो डॉक्टर साहब। जी हेलो डॉक्टर साहब। जी जी। हाँ डॉक्टर साहब, मुझको पेट की बहुत परेशानी है। किसको? गैस भी बनती है, गैस बनती है और एसिड बहुत बनता है मुझको। जी, कितनी उम्र है आपकी? खाना नहीं होता, नींद नहीं आती साहब। मेरी एज 72 साल के करीब है। देखिए, 72 साल की उम्र में आप एक बहुत सहज प्रयोग करें। मोटी सौंफ को
तवे पे थोड़ा सा कैस्टर ऑयल डाल के भून लें। मोटी सौंफ को अंडी के तेल में भून लें। 100 ग्राम मोटी सौंफ हो और 100 ग्राम कच्चा जीरा, इन दोनों चीज़ों को मोटा मोटा पीस लीजिए। सवेरे खाली पेट 1 चम्मच और 1 चम्मच रात्रि में सोने से पहले गुनगुने पानी से इसका सेवन करिए। आपकी एसिडिटी कम हो जाएगी और पेट साफ न होने की जो शिकायत है, नींद न आने की, उलझन बनी रहने की जो शिकायत है, उसमें भी बहुत सुधार होगा। तो उपाय बताए हैं डॉक्टर साहब ने आपको, इस उपाय को करके देखें, जल्दी आपकी स्थिति में सुधार होगा। जो भी आपकी परेशानी है, पेट दर्द की समस्या हम जिस पे चर्चा कर रहे थे, इनका भी वही सवाल है, तो मुझे लगता है आप इसको करें, जल्दी आपको आराम मिलेगा। तो जैसे कि आपने कहा कि गलत खान पान ही मुख्य रूप से वजह बनता है इस तरह की समस्या की, तो आप आगे क्या बताएंगे इस पर? देखिए, ऐसे समय हमें अतिरिक्त रूप से सतर्क रहने की आवश्यकता होती है कि क्योंकि वातावरण में ह्यूमिडिटी बहुत होती है, वातावरण में नमी बहुत होती है और नमी के मौसम में दुनिया भर के बैक्टीरिया, एमीबा, वायरस टहला करते हैं और इनको जो भी व्यक्ति मिल जाता है, जो कमज़ोर जिसको पा जाते हैं, उसको अटैक करते हैं, उसको बुखार, कब्ज, गैस, एसिडिटी, अपच, दुनिया भर की बीमारियां जहाँ जहाँ हो सकती हैं करने की कोशिश करते हैं ये हानिकारक तत्व। तो इन हानिकारक तत्वों से बचाव ही सबसे बड़ा उपचार है। इनसे बचाव सबसे बड़ा उपचार है, इसके लिए ज़रूरी है इनके बारे में जानना, इनको समझना। तो लेकिन मैं चाहूँगी कि जो खान पान में हम गलतियाँ कर लेते हैं जाने अनजाने, कभी कभी सिचुएशन ऐसी होती है कि हमें वो मालूम है कि ये गलत है लेकिन खाना पड़ जाता है, कभी कभी अनजाने में खा लेते हैं, कभी कभी ज़ुबान पे हमारा कंट्रोल नहीं होता, स्वादवश उसे खा ही लेते हैं, तो भी बहुत तरह की परेशानियाँ होती हैं, जैसे कि लूज मोशन हो जाना, पेचिस हो जाना और भी बहुत कुछ होता है। ऐसे में क्या किया जाए? देखिए, अगर बरसात के मौसम में लूज मोशन की समस्या लगती है जी, और विशेषकर बरसात में जो लूज मोशन नंदिनी जी लगते हैं, उनमें म्यूकस पास होता है, चिकना, आंव, मरोड़ के साथ, और व्यक्ति पेट दर्द की भी शिकायत करता है, गैस, और कई बार उसको फ्रेश होने जाना पड़ता और है। हर बार सिर्फ बच्चे ही नहीं होते, हर उम्र के लोगों को ये परेशानी से सामना करना पड़ता है। एक कॉलर हमारे साथ जुड़ चुके हैं, स्वागत है आपका जो स्वास्थ्य चेतना में। सूजन कैसे ठीक होगी? अपना नाम बताएं। नाम बताएं अपना। परमजीत कौर। जी परमजीत जी, आप सवाल करें। 72 साल मेरी उम्र है जी, परेशानी बताएं। हाँ जी, मेरे को शुगर है और मेरे पैरों में बहुत ज्यादा सूजन है और थोड़ा सा क्रिस्टल लेवल भी बढ़ा हुआ है, तो मेरे सूजन नहीं ठीक हो रही, वो बताइए मेरे कैसे होगी? देखिए, डायबिटीज़ मेलाइटस के कारण, जिसमें रक्त के अंदर, ब्लड के अंदर ग्लूकोज लेवल बढ़ जाता है, सामान्य भाषा में इसको डायबिटीज बोलते हैं, जिसको शक्कर की बीमारी बोलते हैं। इस बीमारी में जो मेडिकेशन होता है, जो दवाइयाँ होती हैं, उन दवाइयों के दुष्प्रभाव के कारण किडनी पर बहुत बुरा असर पड़ता है और बहुत बार क्रिएटिनिन लेवल इतना बढ़ जाता है कि गुर्दे सही ढंग से काम नहीं कर पाते हैं। आप अपने चिकित्सक से परामर्श करें, ये एक जटिल मामला है, लेकिन एक घरेलू उपाय आपकी सेवा में, आपके हित के लिए, आपकी सूजन को दूर करने के लिए मैं बताना चाहता हूँ कि आप बाज़ार से बड़ा गोखरू खरीद लीजिए। बड़ा गोखरू मिक्सी में डाल के थोड़ी मुश्किल से पिसता है, इसका पाउडर बना लीजिए। एक एक चम्मच इस पाउडर को सुबह शाम खाना खाने के बाद खाइए, इससे पेशाब खुल के होगी। जो लोग
पैरों को लटका के बैठते हैं या जिनका सिटिंग का काम ज़्यादा है और शाम को पैर में सूजन आ जाती है, उन लोगों को भी इस उपाय से बहुत लाभ मिलेगा। तो घरेलू उपाय बताया है डॉक्टर साहब ने आपको, इसको जरूर करें। डॉक्टर साहब आपने जिसका प्रयोग किया गुखरू, ये बड़ा कॉमन सा शब्द नहीं है, मुझे लगता है कि युवा तो जानते भी नहीं होंगे। चाहूंगी कुछ अगर इसके बारे में बताएं, क्या होता है। नंदिनी जी, बहुत अच्छी बात आपने पूछी, बहुत बहुत अच्छी, बहुत धन्यवाद आपको। गुखरू एक जड़ी बूटी होती है जो जड़ी बूटी के दुकानदार के पास मिल जाती है। अगर आपको कलेक्ट करना हो तो गंगा जी के जो तट हैं, तटों के किनारे एक उंगली के पोरे के बराबर का एक झाड़नुमा पौधा होता है, उसमें उंगली के पोरे के बराबर एक फल लगा होता है जिसमें कांटे बहुत होते हैं। चाहे किससे भी पूछेंगे लोग बता देंगे ये गुखरू है, पहचानते हैं वहाँ के हाँ। स्थानीय लोग। और एक छोटा गुखरू होता है, वो चने से थोड़ा बड़ा होता है, ठीक है। उसका उपयोग नहीं करना है, बड़े वाले गुखरू का उपयोग करना है। ये जामुन की गुठली के बराबर होता है। तो कहाँ पाया जाता है ये भी हमने जान लिया, और साथ ही ये भी जान लिया कि जड़ी बूटी की दुकान पर अगर आप मांगेंगे तो ये आपको मिल जाएगा। बहुत अच्छा रहेगा सूजन के लिए, पैरों की सूजन के लिए खास तौर पैर के सूजन के साथ साथ जिन लोगों का क्रेटेनाइन लेवल बढ़ा है, ये क्रेटेनाइन लेवल बढ़ने का मतलब है कि हमारे गुर्दे खराब हो रहे हैं। अगर ये 8 से ऊपर हो जाता है तो डॉक्टर आपको डायलिसिस की सलाह देते हैं कि आपके गुर्दे सही ढंग से काम नहीं कर रहे हैं। अब आपको कृत्रिम रूप से रक्त को साफ करने की आवश्यकता है, मशीनों से रक्त को साफ करने की आवश्यकता है ताकि आपका जीवन चल सके। लेकिन गुखरू एक ऐसा जड़ी बूटी है जो गुर्दे के जीवित सेल्स होते हैं, गुर्दे की अगर 5% कार्य क्षमता बची है तो इसको 50% तक करने की क्षमता रखता है। नियमित रूप से इसको लेते रहें, इसका कोई नुकसान भी नहीं है। ये तो सामान्य एक जड़ी बूटी है, खाद्य पदार्थ है, किसी औषधि के साथ भी इसका कोई दुष्परिणाम नहीं है। चलिए, बहुत ही घरेलू उपाय है ऐसी सिचुएशन के लिए भी जब हम डॉक्टर पर डिपेंड हो चुके हैं, तभी हमारे हाथ में कुछ है करने को, और वो ये उपाय है जो डॉक्टर चिकित्सा के साथ में आपको मदद करेगी घरेलू नुस्खे के तौर पे। अगले कॉलर भी हमारे साथ यहाँ पर जुड़ चुके हैं। स्वागत है आपका स्वास्थ्य चेतना में। अपना नाम बताएं और सवाल करें। इनसे हमारा संपर्क टूट चुका है, लेकिन हम बात कर रहे हैं जैसे कि लूज मोशन अगर हो जाते हैं तो कोई घरेलू नुस्खा अगर आप बता दें, परेशानी हो ही चुकी है तो क्या करना चाहिए घर में, हमारी रसोई में ऐसा क्या है जिससे हम इस सिचुएशन को कंट्रोल कर सकें। देखिए, सामान्य रूप से जो दस्त जी बरसात में लगते हैं ये इन्फेक्शनल होते हैं, खाने पीने से ज्यादा इन्फेक्शनल। हाँ, खाने पीने में कोई इन्फेक्शन पहुंच गया किसी भी रूप हाँ। में, और ये बहुत तेज होते हैं। हर आधा घंटे में लूज मोशन लगेगा और 2-3 दिन में आदमी को पस्त कर देता है। इस इन्फेक्शन को दूर करने के लिए एक बहुत सरल उपाय हम आपको बताना चाहते हैं। पहले के, आज के 30-40 साल पहले नंदिनी जी, अमृत धारा टाइप की चीजें चलती थी कि 2 बूंद बतासे में रख के खिला दो। शायद आपने नाम सुना हो या ना सुना हो। जी। इसको बनाने की विधि मैं बता देना चाहता हूं कि आप 5 ग्राम पिपरमेंट, 5 ग्राम सत अजवाइन और 5 ग्राम कपूर, 5 ग्राम कपूर, 5 ग्राम पिपरमेंट, 5 ग्राम सत अजवाइन को एक कांच की शीशी में डाल दें जी। और 2-3 दिन रखा रहने दें, ये पिघल जाएगा। ये बच्चों से लेके बूढ़ों तक के लिए किसी भी प्रकार के इन्फेक्शन के लिए उपयोगी है। 2 बूंद अगर रुमाल में लगा के सूंघ लेंगे तो जिनको एलर्जिक डिसऑर्डर्स हैं, एलर्जिक नाक बहती है, जुकाम रहता है, साइनोसाइटिस है, वो ठीक होता है। अगर बतासे में रख के, चीनी वाले बतासे में रख के या मिश्री में 2-3 बूंद टपका के इसको फाँक लें, ऊपर से पानी ना पिएं, तो सब
पेट के अंदर जितने भी प्रकार के इन्फेक्शन होते हैं वो ठीक होते हैं। सबसे बड़ा बात ये, जिनका गैस जाम होता है, जिनका गैस रुक जाती है, माफ कीजिएगा, रोकना चाहूंगी, एक दर्शक काफी देर से इंतजार कर रहे हैं अपने सवाल के साथ में। स्वागत है आपका स्वास्थ्य चेतना में, अपना नाम बताएं और सवाल करें। हेलो। हेलो, सवाल कीजिए। हेलो। जी, सवाल करें। कुमारी स्टोन है 7 mm का। हेलो। हाँ, हम सुन रहे हैं, आप सवाल करें, नाम बताएं अपना। क्या पुष्पा नाम है। जो डॉक्टर, इसके लिए कोई दवा बताइए आप। कहाँ पर स्टोन है? ये कि- किडनी से रेटर में आ गया है। अच्छा, देखिए, इसके लिए सबसे पहले तो आप खूब पानी पीजिए और बाजार से कुल्थी ले लीजिए। कुल्थी के बीजों का 1 चम्मच चूर्ण सुबह शाम आप पानी के साथ पीजिए। 7 mm की पथरी 3-4 हफ्ते में अपने आप निकल जाएगी और इस पथरी के निकलने में किसी भी प्रकार का दर्द और तकलीफ नहीं होगी। एक आयुर्वेदिक शास्त्रोक्त सिरप आता है जिसका नाम है चंदनासो। ये पेशाब की रुकावट और पेशाब की जलन को ठीक करके पेशाब को क्लियर कर देने में मदद करता है। 25 से 40 ml चंदनासो सुबह और रात में खाना खाने के बाद आप पीते रहिए। आपकी पथरी 4 से 6 हफ्तों में बिल्कुल ठीक हो जाएगी। दोबारा अल्ट्रासाउंड कराएंगे तो पथरी नहीं दिखेगी। तो जैसे कि आपने इनको घरेलू एक तरीके से उपाय बताया है, आसान सा। इसी के साथ अगले कॉलर भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। स्वागत है आपका स्वास्थ्य चेतना में, अपना नाम बताएं और सवाल करें। हेलो, इनसे हमारा संपर्क टूट चुका है, लेकिन जैसे कि आपने उनको बड़ा ही घरेलू आसान सा नुस्खा बताया था, इसके साथ ही क्या आप पथरी के पेशेंट को किसी जीवन शैली में किसी तरह की सावधानी बरतने की बात कहेंगे? देखिए, पथरी के मरीज आमतौर से कम पानी पीने वाले व्यक्ति होते ये हैं। आदत ही शायद इस समस्या की वजह बन जाती है। ऐसे लोग जी। क्या होता है, इन्हें याद ही नहीं होता है कि पानी पीना है। जब खाना खाया तो उसी समय पानी पी लिया। सामान्य रूप से पूरा दिन बीत जाता है, पानी पीते ही नहीं। जी। ऐसे लोगों के किडनी में स्टोन होने की बहुत संभावना रहती है। कुछ दूसरे किस्म के भी लोग होते हैं जो अल्कोहलिक होते हैं या अतिरिक्त मात्रा में कैल्शियम का सेवन करते हैं, कुछ नशे करते हैं, उनको भी किडनी में स्टोन बनने की संभावना होती है। ये वजह बनती है इस तरह की परेशानी बनने की। यहाँ पर अगले कॉलर भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। स्वागत है आपका स्वास्थ्य चेतना में, अपना नाम बताएं और सवाल करें। हेलो। हेलो, स्वागत है हाँ आपका, मेरा नाम नाम बताएं। परविंदर कौर है। जी, मेरा सवाल नाम करें। परविंदर कौर है। जी परमिंदर जी, सवाल कीजिए, स्वागत है आपका। हाँ, मैं ये पूछना चाहती थी, मेरी बेटी 16 साल की है। मेरी बेटी 16 साल की है जी। उसको पीसीओडी है, तो और उसका वेट भी बहुत इंक्रीज है, 80 kg उसका वेट है, तो उसके लिए आप कुछ बताएंगे? देखिए, 16 साल की उम्र में 80 किलो वजन होना, 80 kg वेट होना किसी भी रूप में अच्छा नहीं है। आप और पीसीओडी तो ओबेसिटी के कारण उत्पन्न हुई एक समस्या है। आप इस बच्चे के साथ प्रतिदिन 10 मिनट यौगिक आसन के लिए वक्त दीजिए। 10 मिनट प्रतिदिन यौगिक आसनों का अभ्यास कराएं। भोजन में तली मसालेदार चीज़ों का, नॉन वेज का सेवन बंद कर दें। इस बच्चे को प्रातःकाल उठ के फ्रेश होके नहा धो के ये 2 मिनट तक प्रतिदिन अश्वचालन आसन का अभ्यास करें। अश्वचालन का अभ्यास करने से जांघों में
थाइज में, हिप्स में और टमी पर जो अतिरिक्त फैट होता है ये मोम की तरह पिघल के निकल जाता है और शरीर को सुंदर बना देता है। केवल 2 मिनट चलना है, 2 मिनट। जिसको बहुत ही जल्दी अपने वजन को कम करना हो वो 2 मिनट सुबह, 2 मिनट शाम को अश्वचालन का अभ्यास करें। इसके अलावा आप 1 लीटर पानी को इतना उबालिए कि वो 1 गिलास बचे, मतलब 1/4 बचे। ऐसे गुनगुने पानी को अपनी बेटी को दिन में 3-4 गिलास दीजिए। उसका वजन कम होने के साथ साथ जो अतिरिक्त वजन के कारण पीसीओडी की समस्या हुई है ये ठीक हो जाएगी। तो ये जो भी नुस्खे बताए हैं डॉक्टर साहब ने, जो भी बताए हैं आप इसे करिए, जल्द ही आपको लाभ मिलेगा। अगले कॉलर भी इसके साथ ही हमारे साथ जुड़ चुके हैं। स्वागत है आपका स्वास्थ्य चेतना में। अपना नाम बताएं और सवाल करें। हेलो, राकेश बोल रहा हूँ जी राकेश जी, स्वागत है आपका, सवाल कीजिए। हेलो जी, सवाल करें। अरे मेरा चेहरा थोड़ा भारी भारी हो जाता है और पेट में गैस ज्यादा बनती है। जी देखिए, पेट में गैस ज्यादा बनती है। आपकी उम्र कितनी है? 40 साल है। आपको खट्टी डकार और जलन की दिक्कत तो नहीं है? जी होती है खट्टी डकार और जलन? हाँ, जलन होती है। सीने में जलन होती है? खाना खाने के बाद उल्टी जैसी इच्छा होती है? जलन होती है। अच्छा, आप अभी हमने अपने पूर्व के एक दर्शक को एक उपाय बताया था कि आप मोटी सौंफ को अंडी के तेल में, एरंड ऑयल में, कैस्टर ऑयल में कढ़ाई में भून लें। जब ये गुलाबी भुन जाए तो 100 ग्राम इस भुनी हुई मोटी सौंफ और 100 ग्राम कच्चा जीरा दोनों को मिक्सी में मोटा मोटा पीस लीजिए। सुबह खाली पेट 1 चम्मच और रात्रि में सोने से पूर्व 1 चम्मच इसका सेवन करें। इससे पेट साफ होगा और एसिडिटी की समस्या ठीक हो जाएगी, गैस की समस्या पूरी तरह ठीक हो जाएगी। तो बस ये दोबारा मुझे लगता है ये उपाय बताया है, जिसने पहले नोट नहीं भी किया होगा उसको भी नोट करने का मौका मिल गया होगा आपके सवाल करने के जरिए से। तो डॉक्टर साहब से सवाल और जवाब का सिलसिला चलता रहेगा, लेकिन यहाँ पर रुकेंगे एक ब्रेक के लिए। रोशनी का कारवां इस तरह से हो रवां, रोशनी का कारवां इस तरह से हो रवां, हर घड़ी हर एक पल नूर से धुलता रहे। कारवां चलता रहे, कारवां चलता रहे, कारवां चलता रहे। शौके आगही को हो वुसअतों की आरज़ू, शौके आगही को हो वुसअतों की आरज़ू, रागुज़र पर हर कदम इल्म से मामूर हो। हर अंधेरा दूर हो, हर अंधेरा दूर हो। रोशनी का कारवां इस तरह से हो रवां, हर घड़ी हर एक पल नूर से धुलता रहे। कारवां चलता रहे, हर अंधेरा दूर हो। मेहनत और लगन की रीत दुनिया को हम दिखाएंगे, छू लेंगे आसमां को हम तारे भी तोड़ लाएंगे। हम इल्म के दिए जलाएंगे।
ओर MGI झांसी के साथ MGI की सफल ब्रांच मॉडर्न कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग अप्रूव्ड बाय AICTE न्यू दिल्ली एंड एफिलिएटेड टू बोर्ड ऑफ टेक्निकल एजुकेशन लखनऊ। अपनी पॉलिटेक्निक को कंप्लीट करें। इलेक्ट्रिकल, सिविल इंजीनियरिंग, मैकेनिकल इंजीनियरिंग की सभी शाखाएं, कैट, प्रोडक्शन और ऑटोमोबाइल के साथ शैक्षिक योग्यता 10वीं पास। सीट्स लिमिटेड। मॉडर्न कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग, कोचा भावर, कानपुर रोड, झांसी। सिटी ऑफिस पॉलिटेक्निक, MPS CIC कैंपस, चौखान पार्क, झांसी। कॉल फॉर एडमिशन 7348550011। मेहमान नवाजी का शाही अंदाज, खिदमत रेस्टोरेंट, कवर्ड एंड ओपन एयर का खुशनुमा माहौल, फुली एयर कंडीशन, बेहतरीन सर्विस, इंडियन, मुगलाई, चाइनीज एंड कॉन्टिनेंटल फूड prepared by well trained chef, आपकी खिदमत के लिए हमेशा तैयार। खिदमत रेस्टोरेंट, ग्रैंड गीत होटल्स, द मॉल, कानपुर। नमस्कार, मैं आचार्य पंडित पवन तिवारी ज्योतिष चक्र के माध्यम से आपको बताएंगे रोजाना आपके राशियों का हाल कैसा रहेगा, आज का दिन आपका और क्या है आज का नक्षत्र। सुबह 8:30 बजे ज्योतिष चक्र में JMD न्यूज पर। मनोरंजन ही मनोरंजन मात्र 176 रुपए में। जी हाँ, डेन नेटवर्क्स लाया है अपने उपभोक्ताओं के लिए एक नया प्लान जिसमें आपको मिलेंगे 136 चैनल, वो भी मात्र 176 रुपए प्रति माह में। उसमें आप देख सकेंगे 100 फ्री टू एयर चैनल्स और 36 पे चैनल्स जैसे आज तक, जूम, CNBC आवाज, मूवीज ओके, सोनी मिक्स, स्टार स्पोर्ट्स फर्स्ट, स्टार उत्सव मूवीज, जी सलाम और भी बहुत से पे चैनल्स। तो देर किस बात की। ब्रेक के बाद आप सभी का एक बार फिर स्वागत है। आप देख रहे हैं स्वास्थ्य चेतना और यहाँ पर एक दर्शक हमारे साथ जुड़ चुके हैं, जानते हैं उनसे उनका सवाल। स्वागत है आपका स्वास्थ्य चेतना में, अपना नाम बताएं और सवाल करें। हेलो हेलो, स्वागत है आपका, सवाल कीजिए। हाँ, मेरी एज 58 ईयर है जी। और मेरा ये जो घुटने के ऊपर बैक साइड में खड़े होने में और चलने में दर्द होता है। देखिए, इसमें काफी में कोई जो डॉक्टर आपको तेल वगैरह मालिश करता है लेकिन कोई फायदा नहीं है। जी। देखिए, संभावना ये है कि आप ऑस्टियोआर्थराइटिस से पीड़ित हों। ऑस्टियोआर्थराइटिस एक ऐसी बीमारी है जो डीजनरेटिव क्षयकारी बीमारी है और ये 50 वर्ष की उम्र के बाद सामान्य रूप से धीरे धीरे शुरू होती है और 55 और 60 वर्ष के बीच में ये व्यक्ति को लाचार कर देती है, दुखी और परेशान कर देती है। चलने फिरने दर्द से परेशान हो जाता है व्यक्ति। इस बीमारी का समुचित औषधि उपचार उचित होगा आपके लिए, लेकिन एक घरेलू उपाय आपको बताना चाहते हैं। ये तेल वगैरह की मालिश करने से कोई लाभ मिलने की संभावना नहीं है। आपको अलसी को, जो अलसी होती है, अलसी को कढ़ाई में भून लीजिए। जितनी अलसी है उतना ही आंवल की रसायन, एक आंवले का चूर्ण होता है, ये बड़ी कंपनियां पिसा पिसाया बनाती हैं, वो बाज़ार से ख़रीद लेना ज़्यादा हितकारी है। तो 100 ग्राम अगर अलसी का बीज लिया है
तो 100 ग्राम आमल की रसायन लेके दोनों को हल्का सा मिक्सी में चला लीजिए और एक एक चम्मच सुबह शाम दूध के साथ खाइए। इससे आपको आराम होगा। तो ये उपाय बताया है डॉक्टर साहब ने, इसको करिए, आराम आपको ज़रूर मिलेगा। ऐसा मैं कहती हूँ, मैं तो कहती हूँ दावा है ये डॉक्टर साहब का भी और हमारी ओर से भी, जैसा कि जो पेशेंट होते हैं, मरीज़ होते हैं, प्रतिक्रिया देते हैं। तो हमने बात की, आपने एक दवा का नाम बताया था अमृत धारा। अमृत धारा किस तरीके से घर में बनानी है ये बताया, बहुत अच्छी दवा बताई आपने। लेकिन बारिश के मौसम में एक और परेशानी होती है जिसका संबंध हालांकि पेट की समस्या से तो नहीं है, लेकिन परेशान बहुत करती है, और वो होती है हिचकी। आखिर क्या वजह है, हिचकी बहुत आती है बारिश के मौसम में? क्या इसका पेट की समस्या से किसी तरह का कनेक्शन है? क्या वजह बनती है जो हिचकियाँ इस मौसम में बहुत आती हैं? नंदिनी जी, हिचकी किसी भी मौसम में आ सकती है, लेकिन शिकायत एक, हाँ, बरसात के मौसम में जी बहुत हिचकी आने की शिकायत लोग करते हैं। क्यों होती है ये मैं आपसे जानूंगी। एक कॉलर हमारे साथ जुड़ चुके हैं, उनसे उनका सवाल पहले ले लेते हैं। स्वागत है आपका स्वास्थ्य चेतना में, अपना नाम बताएं और सवाल करें। मेरा नाम राजीव है, मैं झांसी से बोल रहा हूँ। जी राजीव जी, स्वागत करें। मेरा जो आगे पंजा है, पंजे पे जो आगे का तरफ भाव होता है, उसमें कुछ दिनों से सीधे पैर के तलुए में एक तीस सी एक जलन सी महसूस होती है। कुछ दिन मुझे पहले अभी मालूम चला कि मुझे डायबिटीज है, तो मैंने दवाई भी ली हुई है। लेकिन इसका कुछ मेरे को कुछ दिनों से मैं एक्सरसाइज करने जाता हूँ, टहलने जाता हूँ रोज, और उसके बावजूद भी इसमें कुछ एक्सरसाइज करता हूँ, ऊपर बैठ के मैं वो भी करता हूँ मुर्गा आसन। तो ये उस वजह से तो नहीं है कि कोई और वजह है डॉक्टर, तो मैं जानना चाहता था। सबसे पहले मैं आपको सलाह दूंगा कि आप अपना सीरम यूरिक एसिड चेक कराइए। ज़्यादा संभावना है कि ये गाउट का केस हो। सीरम यूरिक एसिड की रिपोर्ट को आ जाने दीजिए, फिर हम आपको इस समस्या से बचने का उपाय बताएंगे। तो सबसे पहले आप ये टेस्ट करवाएं और फिर आप सवाल करें, तो मुझे लगता है आप बेहतर मदद कर पाएंगे। जी, तो हिचकी का मैंने आपसे सवाल किया था, मैं चाहूंगी कि हिचकी आखिर क्यों आती है? देखिए, हिचकी शरीर के अंदर जब वायु विकृत हो जाती है, और ये विकृत वायु स्टमक के अंदर एक चक्राकार मार्ग में घूमा करती है, और इसका कुछ अंश कुछ धीरे धीरे जैसे गुब्बारे में, फूले हुए गुब्बारे में जरा सा सांस रह जाए तो हल्की हल्की निकलती रहती, ऐसे ही ये चक्राकार वायु में से कुछ निकलती रहती, तो ये हो हिचकी का रूप ले लेती है। हिचकी बहुत से लोगों को इतनी ज्यादा आती है कि प्राण तक ले लेती है। जी। लोगों की मृत्यु तक सुना गया है कि हिचकी से हुई है। इतना ज्यादा हिचकी आती है कि आदमी कुछ खा नहीं पाता, पी नहीं पाता है। तो अब हिचकी से बचने का उपाय भी नंदिनी जी, अगर यानी कि आप आप इसे मामूली ना समझें, ये सोच करके ना खुश हो जाएं कि कोई हमको याद कर रहा है इसलिए हिचकी आ रही है। हिचकी बहुत खतरनाक हो सकती है। उपाय आप बताने को हो रहे थे, उपाय मैं चाहूंगी क्या बताएं? देखिए, छोटी इलायची जी, आप रोकना चाहूंगी आपको, उपाय आपने बताना शुरू किया, लेकिन एक दर्शक हमारे साथ जुड़ चुके हैं। स्वागत है आपका स्वास्थ्य चेतना में, अपना नाम बताएं और सवाल करें। हेलो हेलो जी, स्वागत है आपका, सवाल कीजिए। हाँ, नमस्ते डॉक्टर साहब। नमस्कार। हेलो, नमस्कार। नमस्कार। डॉक्टर साहब। नमस्कार। 6 महीने से डॉक्टर साहब आपसे पूछना चाहती हूँ, खुजली हो रही 6 महीने से। कहाँ खुजली है? पूरे शरीर के अंदर? नहीं डॉक्टर साहब, हाथ में घुटने के पास और इधर दाना दाना सा हो जाता है। अच्छा, देखिए, सबसे पहला उपाय आप ये करिए कि फिटकरी को तवे पे भून लीजिए और इसका पाउडर बना के रख लीजिए। इस पाउडर को नीम के तेल में मिला के पेस्ट जैसा बनाइए
और खुजली वाले स्थानों पे लगा दीजिए। बरसाती खुजली के लिए फिटकरी का पाउडर नीम के तेल में मिला के लगाने से रामबाण असर करता है और आपको जो 6 महीने से खुजली है 6 दिन में आधी हो जाएगी और कुछ ही दिनों में ये बिल्कुल जड़ से समाप्त हो जाएगी। तो देखिए 6 महीने से आप इस परेशानी से परेशान हो रही थी, खुजली की समस्या से, और 6 मिनट नहीं लगे, डॉक्टर साहब ने आपको उपाय बता दिए और 6 दिन नहीं लगेंगे कि आपको फायदा हो जाएगा। तो डॉक्टर साहब आप उपाय बता रहे थे हिचकी को लेकर के, इसी तरह का एक घरेलू सा उपाय लग रहा था, मैं चाहूंगी आप उसको देखिए। जिसको अचानक हिचकी आ रही है, या बहुत से ऐसे लोग होते हैं जिनको सवेरे 2-3 घंटे हिचकी आती रहती है, हाँ, फिर धीरे धीरे आदत में हो गया है, फिर रूटीन धीरे बन धीरे चुका है, धीरे हाँ। धीरे कम हो जाती है। ऐसे लोग क्या करें, छोटी इलायची के 8-10 छोटी इलायची को अच्छी तरह बारीक पीस लें जी, और 1 लीटर पानी में इसको इतना उबालें कि आधा बचे। अब इस पानी को चाय की तरह गुनगुने से थोड़ा ज़्यादा गर्म, इसको आधा सुबह पी लें, आधा शाम को पी लें। शाम को पीने से पहले इसको गुनगुना करना ना भूलें। और जिनको लगातार हिचकी आती है उसको इस उपाय से हिचकी ठीक हो जाएगी। वैसे तो मेरा अनुभव ये है कि जिनको कभी कभार आती है उनको तो एक खुराक लेने के बाद दोबारा लेने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, लेकिन जो बरसों से इस समस्या से पीड़ित हैं वो 4 हफ्ते तक इस प्रयोग को कर लें, हिचकी की समस्या से पूरी तरह छुटकारा पा जाएंगे। तो हिचकी को कितने हल्के में हम लेते थे, कितनी गंभीर है, हमने ये जाना, और क्या है उसको दूर करने का घरेलू उपाय ये डॉक्टर साहब ने बताया है। मुझे उम्मीद है आपने इसको नोट किया होगा और जब भी ज़रूरत पड़ेगी आप इसका इस्तेमाल करें और इस परेशानी से निजात पाएं। तो डॉक्टर साहब हमने बात की कि पेट दर्द की समस्या पर भी हमने बात की, लूज मोशन हो जाते हैं तब क्या किया जाए ये भी हमने जाना, लेकिन अक्सर इस मौसम में भी और आमतौर पर इस मौसम में सबसे ज़्यादा खाना खाने के बाद पेट में दर्द शुरू हो जाता है, इसकी क्या वजह है? देखिए, पेट में दर्द एसिडिटी के कारण, खाना खाने के तुरंत बाद अगर पेट में दर्द होता है तो ज़्यादा संभावना है ये हाइपर एसिडिटी के कारण है। शरीर के अंदर पित्त का निर्माण बहुत ज़्यादा हो रहा है। ऐसे लोग अगर भोजन करते समय कुछ सावधानी रखें तो एसिडिटी के इस प्रकोप से जो बाद में पेट दर्द का एक कारण बनता है इससे पूरी तरह बच सकते हैं जी। नंदिनी जी, ये उपाय ये है कि अरहर की दाल का सेवन एसिडिटी से पीड़ित लोग बिल्कुल ना करें। अगर करना ही है तो उसमें थोड़ा सा घी और नींबू निचोड़ने के बाद ही अरहर की दाल का सेवन करें, अन्यथा ये बहुत पित्त बनाएगी। बरसात में लोग पकौड़ियाँ, आलू के पराठे और गोभी के पराठे खूब खा रहे हैं आजकल, ये भी पित्तवर्धक होते हैं। ऐसा आहार कोशिश भर करके ना लें, और अगर कभी गलती से ले लिया है तो इस आहार को लेने के तुरंत बाद कच्चा जीरा 1 चम्मच फाँक के चबा चबा के 1 गिलास साधारण पानी पी लें, इससे पित्त के प्रकोप से बच जाएंगे। ये नंदिनी जी उन लोगों के लिए भी बहुत अच्छा है जो एसिडिटी के शिकार हैं और खाना खाने के 10-15 मिनट, आधा घंटे के बाद प्रेशर बन जाता है, फ्रेश होने जाना पड़ता है। ऐसे लोगों के लिए भी इस उपाय से बहुत लाभ प्राप्त कर सकते हैं कि खाना खाने के बाद कच्चे जीरे को चबा चबा के खाएं, उसको टॉफी कंपट की तरह धीरे धीरे उसके अर्क को अंदर जाने दें। तो अब तक की बातचीत और चर्चाओं से ये तो समझ में आया कि ये जितनी भी परेशानियां हमने डिस्कस की हैं उसकी वजह हमारे खान पान संबंधी दोष होते हैं, जो हम गलतियां कर जाते हैं। उनका घरेलू उपाय भी हमने जाना, लेकिन जैसा कि आपने शुरुआत में कहा था कि गलत कॉम्बिनेशन का खाना हम खा लेते हैं जो नहीं खाना चाहिए, इस पर भी अगर आप थोड़ा बताएं तो हम ये गलतियाँ करने से बचेंगे। बरसात के मौसम में हम दही, मट्ठा, इनके प्रोडक्ट ना लें, जैसे कढ़ी जी, बरसात में लोग बहुत खाते हैं, गर्मा गर्म कढ़ी खाते हैं जी, उसको ना लें।
रायता का सेवन ना करें। दाल अगर कोई भी खा रहे हैं तो दाल के साथ किसी भी रूप में मिल्क प्रोडक्ट का सेवन ना करें। यहाँ तक कि पनीर की सब्जी भी दाल के साथ ना खाएं। दोनों चीज़ें एक साथ खाने से गरिष्ठ हो जाती हैं और पेट के अंदर हैवीनेस पैदा करती हैं। देर से पचने के कारण ये एसिडिटी की शिकायत पैदा कर देती हैं। तो चलिए चलते चलते एक कॉलर भी हमारे साथ जुड़ गए हैं, इनसे भी इनका सवाल जान लेते हैं, पूछते हैं क्या ये पूछना चाहते हैं। स्वागत है आपका स्वास्थ्य चेतना में, अपना नाम बताएं और सवाल करें। हेलो डॉक्टर। जी हेलो डॉक्टर। जी बताइए। नमस्कार। हेलो डॉक्टर, मुझको पित्त पथरी है। देखिए, गॉल ब्लैडर में पथरी है। 7.5 गॉल ब्लैडर में स्टोन है। पथरी है। देखिए, गॉल ब्लैडर में अगर स्टोन है तो ये सामान्य रूप से आसानी से निकलता नहीं है। इसके लिए सबसे बेहतर रास्ता सर्जरी का ही माना जाता है। तो मेरी एक सलाह ये है कि गॉल ब्लैडर में स्टोन को ज़्यादा समय तक इंतज़ार नहीं करना चाहिए। आपको उचित सर्जन के पास जाके सर्जरी करा लेने में ही हित है। चलिए, आपने सवाल किया, आपको बिल्कुल स्पष्ट बताया है कि अगर इस तरह की सिचुएशन है तो आप देर ना करें, इसकी सर्जरी ही इसका सही उपाय होगा। तो डॉक्टर साहब बहुत बहुत धन्यवाद ये तमाम जानकारियां हमसे साझा करने के लिए। तो प्रॉब्लम, प्रिकॉशन और सोल्यूशन सभी पर हमने चर्चा की और इसी के साथ आज के एपिसोड में इतना ही। अगले शनिवार फिर हो जाएंगे हाजिर, तब तक के लिए नमस्कार। Grand Keith Hotels